फर्स्ट ऑफ ऑल आप जब आप किसी मशीन को ऑन करते हैं तो ये पहली स्क्रीन आपको नज़र आती है। तो इसको आपको सेलेक्ट करना पड़ता है कि दिस इज मेल और फीमेल, है ना। हमने सेलेक्ट किया मेल। अब मशीन पूछता है आपसे कि इस मरीज़ का हाइट क्या है। नाउ यू शुड बी अवेयर ऑफ द हाइट ऑफ दिस पेशेंट। अगर मैं एक इमेजिनरी नंबर ले लूँ कि इस मरीज़ की हाइट 170 सेंटीमीटर है, ठीक है सर। तो ये खुद मुझे बताता है कि इसका आइडियल बॉडी वेट 66 केजी होगा, क्योंकि ये मेल है। सही है सर। अगर मैं इसको फीमेल पे कर दूँ क्या 62 यस खुद ही कम कर देगा। यस सर बिल्कुल। 5 केजी तक खुद ही कम कर देगा। सो देन मुझसे कहता है कि नाउ यू कैन स्टार्ट विद दी वेट। मैं गया मोड पे, आई फ्लो विद दी। ये CMV जो है, इस मशीन में CMV का मतलब है कंटिन्यूस मैंडेटरी वेंटिलेशन। अगर ये मरीज सेडेट एंड रिलैक्स होगा तो ये CM कंट्रोल मोड की तरह इस्तेमाल होगा, और अगर ये मरीज सांस ले रहा होगा, सिर्फ सेडेट होगा, रिलैक्स नहीं होगा, तो ये एज असिस्ट कंट्रोल इस्तेमाल होगा। तो मैंने इसको CMV पे डाला, कंफर्म किया। अभी ये मेरे पास थर्ड पिक्चर आ गया, थर्ड पेज। ये क्वेश्चन क्या करना है, तो मैं गया, मैंने कहा रेट में 12 रखता हूँ। टाइटल वॉल्यूम उसने खुद एडजस्ट किया, ठीक है। 370 उसने कहा कि 370 रखें। P5 हाई रेशो में गया, मैंने कहा मुझे तो 1:2 चाहिए मुझे। FiO2 ये ट्रिगर है। जब हम कह रहे हैं मशीन को कैसे पता चलेगा कि आप सांस ले रहे हैं, तो फ्लो ट्रिगर हम सोचते हैं 3 to 5 के दरमियान बताते हैं, ठीक है। और फिर मैं क्या करूँगा, कंफर्म करूँगा। कंफर्म करने के बाद मैं जाऊँगा अलार्म सेटिंग। मैंने अलार्म देखूँगा, मैंने अलार्म रखा है 40, ठीक है। कम से कम अलार्म रखा है मैंने 5, ठीक है। मेरे पास आ गया टाइटल वॉल्यूम का अलार्म, और ये एक्सपायर्ड नेट वॉल्यूम का अलार्म, और ये टोटल रेस्पिरेटरी रेट का अलार्म। टोटल रेस्पिरेटरी रेट मुझे 40 नहीं रखना है। इसका मतलब कि जब 40 पे जाएगा इसका, तब ये अलार्म करेगा। तो मैं चाहता हूँ कि नहीं, जब ये 30 पे चला जाए तो ये अलार्म कर दे मुझे, ठीक है ना। अब जैसे ये 60 पे जाएगा तो, लेकिन मुझे पता है कि जब इस पे जब जाएगा, उससे पहले मेरा पीक बढ़ा हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक इन मशीनों में एक और प्रॉब्लम, इसको आप अच्छी बात कहें या इसको आप बुरी बात कहें, कि इनमें पीक एयर प्रेशर एक अलार्म भी है। जब पीक एयर प्रेशर उसके अलार्म से बढ़ जाए तो ये टाइटल वॉल्यूम को खुद ही ड्रॉप कर देता है। आप समझेंगे, जैसे यहाँ पे मैंने कितना रखा है इसका अलार्म 40, तो इसका मतलब ये 40 का अलार्म इसने अचीव कर लिया है, ठीक है ना। तो आपको कभी कभी क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा, अभी तो 28 आ रहा है तो मुझे एक्सेप्ट होता है। अगर फर्स्ट करें मैं इसको 26 पे ले जाऊँ, ठीक है ना, तो उसने अलार्म करना शुरू कर रिड्यूस किया। अब मैं इसको और कम कर दूँ, हाँ 170 तक ऑटोमेटिकली ड्रॉप कर दिया। ऑटोमेटिक ड्रॉप कर दें। तो प्रेशर बढ़ जाएगा तो ये भी ध्यान में रखें, अब ऑटोमेटिकली ज़्यादा होगा। जब प्रेशर बढ़ेगा तो ये खुद को टाइटल हो कम जाएगा। नहीं है। तो हम परेशान के हुआ क्या है, तो पहली चीज़ क्या करें, जाके अलार्म चेक करते हैं, अलार्म में क्या है, ठीक है, ठीक है जी। थैंक यू।